मैं और तुमसे शादी, शक्ल देखी है तुमने अपनी। मैं तो शादी गोरी कवि से ही करूँगा। उसका रंग तो देखो, बिल्कुल दूध जैसा सफेद है। कहाँ मेरी गोरी और कहाँ तुम काली कलूटी सी कल्लो। कालू जी, आप मुझसे शादी ना करके बड़ा पछताएंगे। आप जिस गोरी के लिए मरे जा रहे हैं वो तो आपको घास तक नहीं डालती। तुम तो गोरी से जलती हो। देखना एक दिन वो मुझसे जरूर शादी करेगी। और हाँ, आज के बाद मेरा रास्ता ना रोकना। इतना कहकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है और कल्लो उसे देखती ही रह जाती है। कालू जी, आप मुझसे शादी करे या ना करे, मगर मैं आपकी शादी उस गोरी कवि से तो किसी कीमत पर नहीं होने दूंगी। इधर गोरी कवि को अपनी सुंदरता पर बड़ा ही घमंड था। वो किसी भी पक्षी से बात करना पसंद न करती थी। गोरी, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, मीठे मीठे आम, बिल्कुल तुम्हारी तरह। गोरी कवि को कालू कौवा बिल्कुल पसंद नहीं था। उसे तो अपनी तरह सफेद रंग के पक्षी ही पसंद थे। देखो कालू, मुझे तुम और तुम्हारे आम बिल्कुल पसंद नहीं। अब इन्हें उठाओ और यहाँ से चलते बनो। देखो गोरी, ऐसा तो न बोलो, मैं तो तुमसे शादी करना चाहता हूँ। कालू की बात सुनकर गोरी कवि हंसने लगती है। शादी और तुमसे, ये तुमने सोच भी कैसे लिया? शक्ल देखी है तुमने अपनी? मैं तो शादी अपने जैसे गोरे कौवे से ही करूँगी, जिसका रंग मेरी तरह सफेद हो। कालू कौवे से इतना कहने के बाद गोरी कवि वहाँ से चली जाती है। कालू कौवा अपने दोस्त कबूतर के पास आता है, जो कि अपने घर को रंग कर रहा था। क्या बात है कालू, मेरे पास कैसे आना हुआ? क्या मेरे घर को पेंट करवाने में मेरी मदद करने आया है? नहीं दोस्त, मैं मदद करने नहीं, बल्कि मैं तेरी मदद लेने आया हूँ। कालू की बात सुनकर कबूतर सीढ़ियों से नीचे उतर आता है। क्या बात है कालू, तू कुछ परेशान लग रहा है। कालू कबूतर को गोरी के बारे में सारी बातें बता देता है। अच्छा तो ये बात है, रुक तू मुझे कुछ सोचने दे। फिर कबूतर की नजर अचानक ही अपनी बाल्टी में पड़े सफेद रंग पर पड़ती है। यार कालू, कैसा हो जो अगर तेरा रंग सफेद हो जाए, फिर तो गोरी तुझसे शादी करेगी ना। कबूतर की बात सुनकर कालू हैरान हो जाता है। सफेद? मगर कबूतर, मेरा रंग सफेद कैसे हो सकता है? मैं कुछ समझा नहीं। मेरे दोस्त, तुझे सोचने की कोई जरूरत नहीं, बस तू देखता जा। फिर इतना कहकर कबूतर अपना पेंट वाला ब्रश उठा लेता है और कालू कौवे को सफेद रंग करने लगता है। अरे कबूतर, ये तू क्या कर रहा है? मगर कबूतर कालू कौवे को रंग करके कुछ ही देर में बिल्कुल सफेद कर देता है। अरे कबूतर यार, तूने तो मेरा नक्शा ही बदल कर रख दिया। तू भी क्या याद करेगा कालू कौवे, अब तुझसे गोरी जरूर शादी करेगी। हाँ, मगर एक बात याद रखना, उसे बताना मत कि तू कालू है। इधर गोरी कौवी अपनी दोस्त डोली के साथ अपने घर में बैठी हुई थी कि वहाँ पर कालू कौवा आ जाता है। कैसी हो सुंदर कौवी? मेरा नाम भूरा कौवा है और मैं दूसरे जंगल से आया हूँ। मैंने सुना है कि तुम एक सफेद रंग के कौवे से शादी करना चाहती हो, इसीलिए मैं इस जंगल में आया हूँ। क्या तुम मुझसे शादी करोगी? अपनी तरह ही सुंदर कौवा देखकर गोरी कौवी शादी के लिए राजी हो जाती है। डोली, ये तुम क्या कह रही हो? क्या वाकई गोरी कवि की शादी हो रही है? ये तो बहुत खुशी की बात है। हाँ कल्लो, मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ। एक भूरा कौवा है जो गोरी से शादी करने आया है, मगर वो कौवा मुझे पता नहीं क्यों कुछ ठीक नहीं लग रहा। चलो अच्छा ही हुआ, उस नखरीली कवि को कोई तो पसंद आया। मगर हमें उस कौवे के बारे में पता करना होगा कि वो हमारे जंगल में कैसे आया है। इसके बाद अगले दिन जब रानी चिड़िया पानी पीने के लिए नदी पर जाती है, तो उसे वहाँ पर कबूतर और वो सफेद कौवा दिखाई देते हैं। वो एक पेड़ के पीछे छिप जाती है। वो पेड़ के पीछे छुपकर उन दोनों की बातें सुनती है। अरे वाह, तू तो बड़ा सुंदर लग रहा है, कहीं से भी तू कालू नहीं लग रहा। हाँ कबूतर, तू बिल्कुल ठीक कह रहा है, तेरा किया हुआ रंग तो कमाल का है। मुझे तो गोरी ने पहचाना ही नहीं कि मैं कोई भूरा कौवा नहीं, बल्कि वही कालू कौवा हूँ। रानी तो ये सारी बातें सुनकर हैरान हो जाती है।
अच्छा तो ये बात है, यही भूरा कौवा कालू कौवा है और कालू कौवा भूरा कौवा। मुझे जाकर अभी अपनी दोस्त कल्लो को बताना होगा, कहीं देर ना हो जाए। इसके बाद रानी कल्लो को अपने घर बुलाकर उसे सारी बातें बता देती है। अरे मैं लुट गई, मैं बर्बाद हो गई। रानी अब मैं क्या करूं? कालू कौवा तो गोरी कौवी से शादी कर लेगा। देखो कल्लो, तुम परेशान ना हो, मेरे पास एक आइडिया है। इसके बाद रानी उसे अपना सारा प्लान समझा देती है। अरे वाह, अब आएगा मजा। कालू का मुंह तो फिर देखने वाला होगा। चलो अब चलते हैं, कहीं उन दोनों की शादी हो न जाए। प्लान के मुताबिक रानी और कल्लो दोनों शादी में पहुंच जाते हैं। कल्लो एक पेड़ के पीछे छुपकर मौके का इंतजार कर रही थी। तब रानी उसको इशारा करती है। इसके बाद कल्लो पानी की एक बाल्टी भरकर ले आती है और कल्लो उस पेड़ के ऊपर चढ़कर वो पानी से भरी बाल्टी कालू कौवे के ऊपर फेंक देती है और अचानक कालू कौवे के ऊपर पानी गिरने से उसके ऊपर किया हुआ पेंट निकल जाता है, जिसे देखकर सब हैरान रह जाते हैं। कालू, तो तुम कालू हो, तुमने मुझे बेवकूफ बनाया और सफेद रंग करके मुझे धोखा देने की कोशिश की। मैं तुम्हें देख लूंगी, छोड़ूंगी नहीं। गोरी गोरी मेरी बात तो सुनो, मुझे माफ कर दो, ये सब मैंने तुमसे शादी करने के लिए किया था। मगर गोरी कुछ सुने बिना ही गुस्से में वहाँ से चली जाती है। पूरे कौवे, कहाँ है तुम्हारी दुल्हन? सच तो ये है कालू भैया कि गोरी आपसे शादी करना ही नहीं चाहती थी, और अगर धोखे से आप उससे शादी कर भी लेते तब भी वो आपको छोड़कर चली जाती। हाँ कालू, रानी बिल्कुल ठीक कह रही है। गोरी धोखे से अगर तुमसे शादी कर भी लेती तब भी वो तुम्हारे साथ गुजारा न करती। शायद तुम सब ठीक कह रहे हो। मेरी आंखों पर तो पट्टी बंध चुकी थी, मुझे गोरी की सुंदरता के सिवा कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा था। मगर अब मैं जान चुका हूँ कि गोरी के पास किसी के प्यार की कोई कदर नहीं, बल्कि वो तो सिर्फ सुंदरता पर मरती है। कल्लो, क्या इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी तुम मुझसे शादी करोगी? कालू जी, शुक्र है आपकी आंखें खुल गई। मैं बहुत खुश हूँ, मैं आपसे शादी के लिए तैयार हूँ। और फिर इसके बाद कालू कौवे और कल्लो की शादी हो जाती है। प्यारे दोस्तों, प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद।